होप द नेटवर्क इज ओके एंड यू गाइज कैन सी मी लाइव. वेल, लेट मी इंट्रोड्यूस माई सेल्फ फर्स्ट. आई एम राशेश्वरी हिंदुस्तानी, अ वॉकिंग टॉकिंग मिरेकल ऑफ पॉसिबिलिटीज, डॉटर ऑफ अ डिफेंस ऑफिसर, मैरिड टू अ सुपर केयरिंग जेंटलमैन एंड मदर ऑफ अ डैशिंग हंक. I was a NET qualified lecturer, now an energy transformational coach, a breakup surgeon, body talk expert, and money and abundance coach. I am also an international access consciousness facilitator and the founder of Beyond Imagination Club. And guys, I have a unique ability to play with energies. So I love to empower people to fulfill their dreams by helping them to bring a change in their life wherever they are stuck. And they feel they can't change it. So, well, I don't want to stretch it more. First of all, I would like to thank you, each one of you, for joining me over here on the launch of this Dare to Dream Live Diaries show today. And it's a series of 52 weeks, 52 dreams, and 52 inspiring stories. And we are live right now on YouTube also. And I hope that you all will be able to watch it fully with us and stay for long. Guys, please stay tuned and stay over here for long, because we are going to announce some exciting prizes for you also. So the thing is, actually the motto of this Dare to Dream series is to just to that we want to inspire people and motivate them to dare to dream. We all want to be successful and like to fulfill our dreams and have millions, have enough of, like, you know, want to have enough of money, wealth, love, relationships. But many times we don't understand that how to keep going and stay motivated to reach our goals and have a peaceful and beautiful life. And those are the moments when we are required to have true mentors or inspiring people to guide us and support us and push us to let the miracles happen in our lives. So keeping this in mind, this Beyond Imagination Club is bringing this Dare to Dream Live Diaries series to inspire you, everyone, to dare to dream. If you can dream it, you can have it with total ease beyond your imagination. Everything is inside you guys. You just have to acknowledge your potential. Sab kuch aapke andar hai. Sirf apne pe vishwas karna hai. And you can fulfill your dreams even if it seems impossible to you. Even if everyone around you is saying that it is not possible. And everything around you is unfavorable. Even if the whole world is against you. Trust yourself. Keep on going. Don't forget that universe has your back. So just dare to dream. And we assure you that every story, जो भी story हम यहाँ पे लेके आ रहे हैं, जिन भी हम हस्तियों को यहाँ पे लेके आ रहे हैं, they will definitely bring a long lasting impact on you. And this live diary guest of each series, each episode will inspire you to get out of the comfort zone to create a life you always desired and a lesson you will love to carry with you for rest of your life. So Dare to Dream series will help you to know the strategies and get the confidence to create the dreams in this crazy new world after Corona. So we are now into the 2021. So hopefully this is going to be an amazing and magical year for everyone. So to kickstart our show, I have taken a lot of time. I'm just going to announce that we are honored to announce that the opening guest of our launching episode of Dare to Dream Live Diaries show is the renowned and multi-talented personality of mass communication and journalism and public relations, a celebrated academic and architect of media education in Rajasthan, a former head professor of Center of Mass Communication and Journalism, Rajasthan University, and editor and author of more than 30 books, and a favorite phenomenal mentor guru of all of his students till date. So, and he's also actively associated with all the radio channels, all India Radio, Doordarshan, FM and other TV channels since last 4 decades. So hamari media ki ek bahut hi pratibhashali hasti hain, and I'm inviting Dr. Sanjeev Bhanawat now
And just give me a second. Yes, I'm sure sir is here. Yes, hopefully sir, आप हमें देख सकते हैं अच्छे से. थैंक यू थैंक यू थैंक यू सर, थैंक यू फॉर बीइंग हियर. और मैं बहुत ही आपकी शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी इस लॉन्चिंग पर आना स्वीकार किया. और शुरुआत आपसे हो रही है जो कि जिंदगी भर मेरे एक मेंटर और गाइड रहे हैं, जिन्होंने हर मोमेंट हमें प्रेरणा दी है, हर कदम हमारा साथ दिया है. तो थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन दिस शो सर, थैंक यू. सो नमस्कार, मैं भी आपको बधाई देना चाहता हूं कि आपने बियॉन्ड इमेजिनेशन क्लब के माध्यम से जो एक श्रृंखला शुरू की है, डेयर टू ड्रीम, अपने सपनों की ओर कैसे छलांग लगाई जाए, अपने सपनों को कैसे पूरा किया जाए. कोरोना जिसका आपने जिक्र किया कि कोरोना के दौर में, मुझे लगता है कि एक अद्भुत प्रयास है, क्योंकि इस 10-11 महीने में बहुत सारे ऐसे लोग हैं, विशेषकर युवाओं की बात करूं मैं, कहीं एक अवसाद निराशा की भावना उनके मन में बढ़ती जा रही थी, अपने करियर को लेकर के, अपने अकादमिक गोल्स को लेकर के. ऐसे दौर में ये सीरीज शुरू करना जिसमें उन सुषुप्त सपनों को एक बार पुनर्जीवित करें और फिर उन सपनों को प्राप्त करने के लिए हम लगातार पीछा करें, तो उस उत्साह और उमंग को प्राप्त करने के लिए ये जो आपने श्रृंखला शुरू की है, मैं इसके लिए बधाई देता हूं कि एक ये अभिनव प्रयास है. और 52 इसके जो एपिसोड कल्पना की है, तो एक साल तक चलने वाली ये सीरीज, और मैं भाग्यशाली हूं कि इसका पहला एपिसोड में मुझे आने का मौका मिला. आपकी इस पूरी सीरीज की सफलता के लिए मैं शुभकामनाएं करता हूं, इस कार्यक्रम के लिए शुभकामनाएं करता हूं. धन्यवाद सर, धन्यवाद. आप लोग का आशीर्वाद ही सबसे पहले जरूरी है. और दोस्तों, आप लोग से निवेदन है कि जो कोई भी यहाँ पे आ रहा है, कृपया करके यहाँ पे कमेंट सेक्शन में, चैट में नमस्कार, हाय, गुड इवनिंग कुछ भी लिखते रहिए, ताकि हमें पता चलता रहे कि कौन कौन यहाँ पे है और हम लोग भी आप लोग के साथ इंटरेक्शन बीच बीच में कर सकें. तो चलिए शुरुआत करते हैं आज. तो सबसे पहले, जैसा कि हमारी जो डेयर टू ड्रीम सीरीज है, ये सपनों को लेकर है, तो सर सबसे पहला प्रश्न मैं आपसे यही करना चाहूंगी कि आपका सबसे बड़ा सपना क्या था जो आपको अपने जमाने में ऐसा लगता था कि असंभव सा है पूरा होना? देखिए, असंभव तो शायद मैंने कभी महसूस नहीं किया, लेकिन सपने की आप बात की है, मुझे लगता है जब मैं शायद 7वीं-8वीं क्लास में था, अभी भी वो पुस्तकें मेरे पास हैं, उनमें जो ऑथर के नाम होते थे उसके नीचे में नाम काट देता था उनके, और अपना खुद का नाम लिख लेता था. और मुझे अभी तक ध्यान है, मैं उसको लिखता था डॉक्टर संजीव भानावर एमए पीएचडी एमबीबीएस, क्योंकि वो एक अबोध दौर था. मुझे ये नहीं पता था कि एमबीबीएस अलग डिग्री है, पीएचडी अलग डिग्री है, एमए का अलग मतलब होता है एमएससी का, लेकिन जितनी डिग्रियां उस समय मुझे याद आती थी या मैं महसूस करता था वो लिखता जाता, अभी तक किताबें हैं. तो शायद मेरे अवचेतन में उस समय ये बात उठी हो कि मैं एक लेखक बनूं, संपादक बनूं और मेरी भी पुस्तकें हों, शायद ऐसी कोई मनोवृत्ति मेरे मन में नहीं होगी. फिर 60-70 का दशक, हर अभिभावक की इच्छा होती है कि बेटा इंजीनियर बने, बेटा डॉक्टर बने, ये सोच हमने भी साइंस ले ली. फिर साइंस में आगे जाके मन लगा नहीं, पीएमटी क्वालिफाई कर नहीं पाया, तो फिर आर्ट्स ली. तो शायद जो आपने अभी मेरे परिचय में जिक्र किया कि लगभग 30 से अधिक पुस्तकें हैं, एक मैंने मैगजीन शुरू की है, उसके पूछे वो जो बचपन की एक परिकल्पना थी, शायद वो मनोवृत्ति काम आई. और उसके बाद जब थोड़ा सा हम सजग हुए तो मेरे मन में इच्छा यही हुई कि मैं अध्यापक बनूं. तो लगता है कि असंभव नहीं था. उस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए आगे बात करूंगा मैं, जो प्रयत्न हम थे वो लगातार चलते रहे, उसमें कहीं पीछे छूटे नहीं हम, और उन सपनों को हम कितना साकार कर पाए ये तो समाज उसका मूल्यांकन करेगा, लेकिन अनवरत यात्रा जारी है. तो देखा जाए तो आपने 7वीं-8वीं कक्षा में ही वो सपने, अननोइंगली वो सपने देखने शुरू कर दिए थे. और जो आपने जिक्र किया अभी कि मैं अपने आप वो काट के लिख देता था एमए पीएचडी एंड ऑल, तो अगर जैसे मैं एनर्जी में हूं, तो हमारे में इसको बोलते हैं कि अवेयरनेस तो पहले से ही होती है हमें,
तो वो आपको ऑलरेडी अवेयरनेस थी कि मेरे फ्यूचर में मैं ये होने वाला हूँ, लेकिन उस टाइम हम इन चीजों को समझ नहीं पाते हैं. वी नो ईच एंड एवरीथिंग. तो मैं अपने उससे मैंने अपना जो आंकलन किया कि आपको पता था मुझे ये बनना है और आप वो बने. अब मुझे मुझे लगता है परिवेश का भी शायद प्रभाव पड़ता हो, क्योंकि मेरे पिताजी भी उस समय टीचिंग में आ गए थे और मदर भी उस समय पढ़ाई कर रही थी. माँ की शादी हुई थी जब वो छठी आठवीं क्लास में थी, सारी पढ़ाई बाद में की. तो चूंकि पिताजी स्वयं अध्यापन के क्षेत्र में थे और उनकी किताबें बोर्ड में चलती थी, तो शायद जब मैं उनकी पुस्तकें देखी होंगी बचपन में, तो वो कुछ प्रभाव मेरे अंतर्मन में आया होगा. तो शायद मैं उनको लिखता चला गया और अंततः वो फलीभूत हो गए. हाँ, उनकी भी बहुत किताबें हैं, 50 से ऊपर पुस्तकें. मेरी मम्मी ने भी उपन्यास लिखे, बहुत काम किया. मेरे अंकल, हमारा साहित्यिक संस्कार शायद विरासत में मिले हैं. तो फिर आपके जीन्स में ही है लेखन तो. हाँ, वो संस्कार जो है ना, वो अपने परिवेश से शायद मिलते हैं और वहीं वो प्रसिद्धित हुए. और उसको प्राप्त करने के लिए कोई चीज बैठे बैठे तो मिलती नहीं है, उसके लिए प्रयत्न तो करने ही पड़ते हैं. तो शायद वो अवचेतन में जो हमारे मन में जो आपने जिसको सपने का नाम दिया, वो अनायास ही सपने उमड़े और उनको प्रयत्न करने के लिए हम लगातार उनका पीछा करते रहे. हिम्मत कभी नहीं हारी, बहुत सारी चुनौतियां आई जिनकी चर्चा जितना समय मिलेगा चर्चा करेंगे अपन. तो आपकी जिंदगी में सबसे बड़ा ऐसा फैक्टर कौन सा रहा जो आप सोचते हैं कि इसके कारण मैं अपने सपनों को पूरा कर सका? देखिए, मुझे लगता है कि मैंने जब 10th क्लास में था, उस समय मैंने साइंस बायोलॉजी ली थी और चिकित्सक बनने का सपना देखा. और 9th क्लास में मैंने डिग्री शुरू की स्कूल में. मेरे पास वो चित्र भी है अभी, जब मैं पहली बार डिबेट बोलने गया था. तो साहित्यिक संस्कार तो वहां से शुरू हो गए. फिर मैं 11th पास की और उसके बाद फर्स्ट ईयर, हमारे समय में 11th के बाद फर्स्ट ईयर में हम एडमिशन लेते थे कॉलेज में. वहां मैंने चुनाव भी लड़ा छात्र संघ का, एमपी उसका मैंने चुनाव लड़ा था, हिंदी साहित्य परिषद का, और सेक्रेटरी बना. और कॉलेज की मैगजीन थी मरकरी, उसका मैंने संपादन किया. फर्स्ट ईयर की परीक्षा दी, अंक ठीक ठाक थे. फिर पीएमटी की परीक्षा दी और अपनी जितनी अधिकतम तैयारी कर सकते थे तैयारी की. जिन दोस्तों के साथ हम पढ़ते थे, जिनको न्यूमेरिकल सिखाते थे, उनके सिलेक्शन हो गए, हम रह गए. लेकिन जो मुझे लगता है जो मुझे ब्रेक थ्रू मिला, उस समय सामान्य हिंदी जो फर्स्ट ईयर में थी उसमें हमारे मार्क्स जुड़ते थे. उस समय पूरे राजस्थान विश्वविद्यालय में, राजस्थान विश्वविद्यालय 74 में उसका जो क्षेत्र था पूरा राजस्थान था. अभी तो हमारे यहाँ 2 जिले हैं, मतलब उदयपुर और जोधपुर को छोड़ करके, तो इतना बड़ा क्षेत्र. और वहां मेरा सामान्य हिंदी में सर्वाधिक अंक मुझे मिले और तत्कालीन प्रिंसिपल प्रोफेसर एन सी गुप्ता जी ने मुझे पुरस्कार दिया. बस मुझे वहीं से यह लगा कि विज्ञान मेरे लिए नहीं है, मैं कला संकाय में जाऊंगा. तो मुझे लगता है कि जीवन में जो पहला मेरा मोड़ आता है वो आया कि हिंदी में सर्वाधिक अंक प्राप्त करने के कारण मैंने विषय परिवर्तन किया, हिंदी संस्कृत और इतिहास विषय लेकर के स्नातक परीक्षा की. फिर तो थिएटर भी किया, कॉलेज छात्र संघ के चुनाव भी लड़े जो पॉसिबल हो सकता था, यूथ फेस्टिवल्स में गए, नाट्य मंडलियां बनाई, न जाने क्या किया, वो तो बहुत ही रोमांचक यात्रा है. तो शायद जो आपने कहा कि पहला मोड़ जो है वो मेरा महाराजास कॉलेज में फर्स्ट ईयर की परीक्षा से परिवर्तन होता है. तो आपने जो इतनी सारी डिग्रियां ली हुई हैं, तो इसका मतलब यही है कि आपका पढ़ाई में, आपने बोला बेसिकली आपका 10th से इंटरेस्ट हो गया, राइट? क्योंकि जिस तरह से आपने डिग्रीज ली है उससे तो मतलब वेरी रेयर पीपल, या तो आपका पहले से इंटरेस्ट था पढ़ाई में या आगे जाके हुआ डेवलप. क्योंकि पढ़ाई का इंटरेस्ट तो मेरे ख्याल शुरू से ही था, क्योंकि मैं थ्रू आउट फर्स्ट क्लास रहा हूँ. पढ़ाई के साथ साथ जो जिसको आप आज की परिभाषा में कोकरिकुलर एक्टिविटीज कहते हैं, उसमें इन्वॉल्वमेंट बढ़ा. मुझे ध्यान है अभी भी, मैं यदि बचपन के बारे में सोचता हूँ, दुर्भाग्य से पेरेंट्स सब नहीं है जो कुछ बता पाते मुझे बचपन के बारे में. लेकिन 8th क्लास तक मैं उतना एक्सट्रोवर्ट नेचर का नहीं था. घर में कोई आता था दूसरे कमरे में चला जाता था. ये मुझे याद आता है कभी कभी कि मैं शायद बात करने में भी हिचकिचाता था. मैं ये पूछने वाली थी आपसे कि बचपन में भी आप, जब आपका बचपन और आज वाले में, कि जब आप बच्चे थे व्हेन यू वर किड, तो तब आप कैसे थे, आज जैसे ही नेचर तो? लेकिन अभी आप खुद ही वही बोल रहे हो कि नहीं, मैं इंट्रोवर्ट था, और आज के सर को देख के कोई नहीं कह सकता कि ये वही है. टोटल ट्रांसफॉर्मेशन है मेरे बचपन से लेकर के और बात की उसमें. 9th क्लास में जब मैं डिबेट बोलने गया था, फोटो मेरे पास है, मैं एक बिल्कुल इस तरह से खड़ा रहा था बिल्कुल, और जो कुछ रट के गया वो मैंने वहां पे वोमिट कर दिया, उसको उगल दिया. उसके बाद तो खैर फिर तो पीछे मुड़ के देखा नहीं. जब मैं कॉलेज में आया तो हमने रंगछवि नाम से एक संस्था का गठन किया, हम 10 मित्र थे. बच्चों में एक संदर्भ नाम से एक संदर्भ नहीं, वो नाम स्लिप हो रहा है अभी, परिक्रमा नाम से छोटा सा क्लब बनाया हमने. ये मुझे ध्यान है मेरे पिताजी ने शायद कहा था ये
कि तुम्हारा थोड़ी झिझक खुलेगी। और उस परिक्रमा क्लब के अंतर्गत मेरे पास वो कॉपियां अभी तक पड़ी है, सब नाम लिखते थे 50,000 या उसकी हम वो शुल्क रखा था हमने उसके खर्चे को वहन करने के लिए, और कुछ मित्र मिलकर के उस समय के जो विषय होते थे उन पर चर्चा करते थे। तो वो इस तरह का एक वैचारिक तार्किकता का जो एक और है मुझे लगता है कि उस समय हमने शुरू कर दिया था। फिर जब कॉलेज में गए उस समय जब चुनाव लड़ा उसमें स्लोगन दिया मैंने बी बोल्ड चूज होल्ड, इस तरह हमारे स्लोगन जो थे वो जो पैम्पलेट छपाए थे उसमें हम लिखते थे। फिर डिबेट बोलना शुरू किया, फिर तो हमने पीछे मुड़ के नहीं देखा, मैं तो यूनिवर्सिटी के पैनल में भी रहा, यूनिवर्सिटी को रिप्रेजेंट किया और संस्कृत डिबेट में भी मैंने फिर पार्टिसिपेट किया। देखिए संस्कृत में बात उस समय करना ये मुझे लगता है कि मेरे लिए चुनौती थी। और पहली डिबेट जो थी, कमांड, सॉरी टू इंटरप्ट, आपकी कमांड हिंदी में है, आपकी कमांड आप इंग्लिश में भी वो करते हैं, ठीक है, एंड साथ में आप संस्कृत भी, राइट, और कोई भाषा भी कुछ है, उर्दू भी है तो सर बता दीजिए, जो कि आजकल समाप्त होती जा रही है। देखिए मेरा जो मुख्य रहा है वो तो मुख्यतः हिंदी माध्यम से पढ़ाई हुई है, अंग्रेजी तो ठीक है उस प्रवाह में जितना पढ़ लिख करके सीख गए, और संस्कृत मेरे पास ग्रेजुएशन थी, बीए मैंने संस्कृत में किया और एमए राजस्थानी मेरे पास ऐच्छिक विषय था। तो राजस्थानी भाषा चूंकि हम तो उसी मेवाड़ की परंपरा के हैं तो वो फिर हमें संस्कार में मिला। मेरे पिताजी का राजस्थानी साहित्य में बहुत बड़ा योगदान है, वो तो स्वयं इसके विद्वान थे। मेरी मम्मी ने राजस्थानी में उपन्यास जीवनी पर, मेरी दादी तो राजस्थानी बोलती थी घर में, तो ये कुछ भाषाओं का थोड़ा बहुत जो प्रभाव पड़ा वो अपनी पढ़ाई के साथ साथ पारिवारिक जो मैंने आपसे कहा कि जो माहौल था उस कारण से मिला। अभी आपने एक बहुत अच्छी बात बोली थी बीच में, आपने बोला कि जब आप फर्स्ट टाइम डिबेट में गए थे तो आप कैसे कांप रहे थे और वॉमिटिंग हो गई थी एंड ऑल, और दिस इज व्हाट मी जो रट के गए थे उसकी वॉमिट कर दी थी मैं प्रतीकात्मक। अच्छा, ओके, सॉरी, आई थॉट कि आप ये बोल रहे हैं, ओके, कई बार नर्वसनेस में बहुत कुछ होता है तो, लेकिन ये आजकल के लोगों के लिए उनके लिए एग्जाम्पल है जो सच में पब्लिक स्पीकिंग में जाना चाहते हैं और डरते हैं, अंदर से बहुत इच्छा होती है लेकिन सबको वो एक कहीं ना कहीं स्टेज आती है कि एक बार आप उस चीज को पार कर गए, उस कंफर्ट जोन से निकल गए तो फिर एक जिंदगी की नई यात्रा शुरू हो जाती है। तो तरीका है आप अपना आत्मविश्वास बनाए रखिए और वो जुनून आपको आगे ले जाएगा। 9th क्लास में जहां मैं बिल्कुल स्टेज खड़ा हुआ था वो अनुभूति मुझे नहीं पता वो किस तरह की थी, पैर कांप रहे थे, गला सूख रहा था या क्या हो रहा था, लेकिन वो फोटोग्राफ ये बताता है कि मेरे कोई बॉडी लैंग्वेज नहीं, कोई एक्शन नहीं, स्ट्रेट खड़ा हुआ हूं, इस तरह का फोटो था। लेकिन जब फर्स्ट ईयर में आकर के पहली बार जयपुर का एक गर्ल्स कॉलेज संस्थाई कॉलेज जब मैं वहां डिबेट बोलने गया, जोरावर सिंह गेट पे वो कॉलेज हुआ करता था उस समय, वहां जब इतनी सारी लड़कियां बैठी थी, फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट था, कोई एजुकेशन हम लोग पढ़े नहीं थे, और मैं जैसे ही खड़ा हुआ पूरी डिबेट भूल गया, मैं कुछ नहीं बोल पाया, वापस आकर के बैठ गया, तो आप कल्पना कर सकते हैं कि उस समय कितनी हूटिंग हुई होगी। और उसके बाद वही मेरी मेहनत, परिश्रम, लगन, आत्मविश्वास, जो चाहे आप कह दें, उसके बाद मैंने संस्कृत डिबेट में राजस्थान यूनिवर्सिटी को रिप्रेजेंट किया और देश के राजस्थान के बाहर भी कुरुक्षेत्र और कई जगह गया। घूमर जो हमारे यहाँ एक युवा फेस्टिवल होता है ऑल इंडिया लेवल का, बहुत चर्चित और प्रसिद्ध रहा, घूमर भी डिबेट से पार्टिसिपेट कर पुरस्कार जीते। तो इसलिए मुझे लगता है जो बच्चे इसमें जाना चाहते हैं, क्योंकि पब्लिक स्पीकिंग कम्युनिकेशन स्किल्स तो आपकी पहली नीड है, आप जहां भी जाएंगे, आप इंटरव्यू में जाएंगे, कहीं आप खड़े होंगे, क्लासरूम में जाएंगे, ऑफिस में जाएंगे, राजनीतिक जीवन के हर क्षेत्र में आपका एक अच्छी कम्युनिकेशन स्किल की पहली आवश्यकता है। ये इसके लिए कोई रेडीमेड वो नहीं है प्रिस्क्रिप्शन, कोई ऐसा नहीं है कि डॉक्टर साहब आपको दवा लिख देंगे, बेटा सुबह शाम खा लेना, कल से आपका बहुत बढ़िया हो जाएगा, नहीं, आपको मेहनत करनी पड़ेगी, मन लगा करके खूब पढ़िए, कांच के सामने खड़े हो जाइए और बोलते रहिए जो आपको बोलना है, अपने आप कॉन्फिडेंस आएगा और फिर मुझे नहीं लगता है कि कहीं पीछे मुड़ करके देखने की आवश्यकता है। बहुत सारे उदाहरण देते हैं, जो लोग भी डरते हैं आज से शुरू कर दीजिए, नेक्स्ट लाइव तक आप बताइएगा मेरे फेसबुक पेज पे इसी वीडियो के नीचे या ये जो यूट्यूब लाइव देख रहे हैं आप लोग कि वहां पे नीचे कमेंट्स लिखिएगा कि एक हफ्ते बाद जब आप शीशे के सामने खड़े होके बोलना शुरू कर देते हैं धड़ाधड़ तो आप में क्या चेंज आया। तो हम लोग भी सच में पढ़ना चाहेंगे, जानना चाहेंगे कि आपकी लाइफ में इस एपिसोड से या कोई भी चीज, एक भी चीज को जब हम लाइफ में फॉलो करना शुरू करते हैं तो आपको खुद को दिखाई देने लगता है कि क्या चेंजेस आने शुरू होते हैं। तो दैट्स अ ब्यूटीफुल टिप पब्लिक स्पीकिंग में जाने वाले लोगों के लिए। तो सर एक चीज बताइए कि तुम तो मेरे स्टूडेंट भी रहे हो, तुमने देखा होगा मैंने तो कितने सारे बच्चों को एंकरिंग के लिए खड़ा किया,
वो बच्चे जो कभी जिंदगी में मंच पे खड़े नहीं हुए उनको कॉन्फिडेंस दिया, उनको खड़ा किया, मैंने अपने पास में बिठाया कि आगे क्या बोलना है ये इस तरह से बोलिएगा। और मैं कहता हूँ कई ऐसे अगर एक तो हमारी जो मेरी पीएचडी स्टूडेंट है डॉक्टर खुशबू कपूर, वो तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एंकरिंग कर रही है। तो आप देखिए ना ये इस तरह का है कि ये आपका जो कमिटमेंट है डेडिकेशन है वो आपको बहुत आगे ले जाएगा। और फ्रेंड्स लेट मी टेल यू कि सर से पढ़े हुए जितने स्टूडेंट्स हैं वो अभी तक सब जगह चारों तरफ नेशनल और इंटरनेशनल टीवी चैनल्स पे या आपका दूरदर्शन मीडिया प्रिंट मीडिया एवरीवेयर दे आर ऑल ओवर। तो सारे और सर का संपर्क आज तक अपने तकरीबन आई एम नॉट श्योर लेकिन आई थिंक 60-70% स्टूडेंट्स के साथ तो आज भी बना होगा, उससे ज्यादा भी हो सकता है, जो कि बहुत ही बड़ी अपने आप में बात है जो नहीं होती है बेसिकली। सर एक चीज बताइए, मेरे को ये जानना है कि आपको लिखने का तो शौक था, तो लिखने का शौक ही आपको जर्नलिज्म में ले आया, आपका जर्नलिज्म में जाना कैसे हुआ? देखिए मैं जर्नलिज्म का जो इस तरह की एक प्रवृत्ति थी मुझे लगता है वो भी बचपन से ही थी। मुझे याद है डायरी मेरे पास अभी तक पड़ी हुई है, जब हम लोग 8th-9th क्लास में थे तब हमारे स्कूल का ट्रिप गया था दार्जिलिंग तक और हम लोग बस में गए थे, करीब 44 स्टूडेंट्स थे और उस डायरी में मैंने उस समय की मनस्थिति को लिखा है, कैसे बच्चे बैठे हैं, छोटे छोटे बच्चे ही थे हम तो 8th-9th क्लास में, कैसे एक दूसरे पर गिर पड़ रहे हैं, कैसे रात को नींद निकाल रहे हैं, किस तरह के आपस में हमारा एक भातृत्व भाव विकसित हुआ। क्योंकि मेरा ये मानना है कि जो इस तरह जो एक बॉन्डिंग है खेल के मैदान में, युद्ध के मैदान पे, या जो ये कल्चरल और लिटरेरी फ्रेंड्स हैं यहाँ होते हैं, तो वो डायरी मुझे जब मैं देखता हूँ तो मुझे लगता है शायद लिखने के संस्कार बचपन में ही थे। इसी तरह से डिबेट्स की जो मैंने आपसे बात की, तो अभी तक मेरे पास वो डिबेट की स्क्रिप्ट लिखी हुई पड़ी। उस समय बाकायदा मैं कई प्रोफेसर के पास जाता था, पॉइंट्स पूछता था, फिर इनको लिखता था। फिर जैसे मेरा इंटरेस्ट था ये उस समय सुनील गावस्कर उसमें मैंने बहुत सारे आर्टिकल्स लिखे, तो ये लिखने की प्रवृत्ति भी मुझे लगता है कि ये 8th-9th क्लास से शुरू हो गई थी। और जब मैं इधर आया लिटरेरी फील्ड में शुरू किया मैंने, तब हमने रंग छवि करके संस्था बनाई, उसकी मैगजीन निकाली हमने, जो हमारे स्थानीय पत्र थे राजस्थान पत्रिका और इतवारी पत्रिका, और ये उनमें भी उस समय मैं यदा कदा कंट्रीब्यूट करने लगा था। तो शायद ये जो एक लेखन में दोनों साथ साथ चल रहे थे आपके, उसने फिर मुझे, मैंने कहा ना इच्छा तो एक था, सपना तो वो था अध्यापक बनना है। तो अध्यापक बनने के लिए क्या क्या चीजें जरूरी हैं, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से वो सब मेरे व्यक्तित्व में घुलती मिलती चली गई, ये मुझे लगता है। तो सर आप अपने इतने सर, आप जो मीडिया की, आप पत्रकारिता की, जर्नलिज्म की, जनसंचार जो भी आप, तो सबकी अब एक हम लोग के सबके अकॉर्डिंग आप एक रेनाउंड वेल नोन पर्सनैलिटी हैं इतने सालों से, लेकिन अगर आप अपनी जर्नी को पीछे जाके देखें तो आपको ओवरऑल आप देखते हुए आप उसको, आपको क्या लगता है, यस आपकी जो सक्सेस की परिभाषा है उसके अकॉर्डिंग क्या आप खुद को मानते हैं कि मैं सक्सेसफुल पर्सन का मैंने लाइफ रही है मेरी, और क्या आप उस बारे में सोचते हैं? देखिए सफलता विफलता को तो डिफाइन करना मुझे लगता है बहुत मुश्किल है, बट सबका अपना अपना तरीका होता है। मुझे संतोष इस बात का है कि मैंने अपने शैक्षिक करियर जो लगभग 4 दशक का है उसमें खूब आनंद के साथ, पूरी क्षमता के साथ, जितना मैं दे सकता था मैंने दिया, और मुझे देश विदेश में इतना लोगों का स्नेह सम्मान मिला जिसे मैं अपने जीवन की अद्भुत पूंजी मानता हूं। तुम तो हमारे होम साइंस के स्टूडेंट रहे, एक वीक में 3 क्लास लेने आता था सर, और मुझे यदि सही याद है तो 96 वो बैच होगा, 96 का शायद या 95 का बैच था। तो आज 20 साल बाद भी ये संपर्क बना हुआ है, तो इसके पीछे कारण है, कहीं ना कहीं वो बॉन्डिंग अपने विद्यार्थियों के साथ, अपने साथियों के साथ। आज हिंदुस्तान नजर कितने राज्यों में जाना हुआ, कितने विश्वविद्यालयों में मेरा जाना हुआ, यूजीसी के असाइनमेंट्स पर जा, जहां लोगों से मिलता हूं, मुझे नहीं लगता कि ईश्वर ने मुझे ऐसी क्या शक्ति दी है, क्या वो एक हिप्नोटाइज करने की पावर दी है कि वो जो हमारे मित्रों का जो एक साम्राज्य है वो इतना फैलता जाता है कि बाद में वो व्हाट्सएप के माध्यम से, टेलीफोन के माध्यम से साथ के साथ जुड़ते चले जाते हैं। एक यदि बदलाव की बात मैं करूं जर्नलिज्म टीचिंग में, तो जो मुझे पहला ब्रेक थ्रू मिला वो मिला मुझे मेरी पहली पुस्तक प्रेस कानून और पत्रकारिता के माध्यम से, ये 85-86 की बात कर रहा हूँ मैं, हिंदी में प्रेस लॉस पे वो पहली पुस्तक थी, उसने मुझे मीडिया एजुकेशन में एस्टेब्लिश किया।
फिर मैं गया 96 में ही कोलंबो, 3 दिन की अंतरराष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस थी, और वहां मैंने यह संकल्प लिया कि मैं मीडिया पर एक जर्नल निकालूंगा। जर्नल्स लगभग नहीं के बराबर थे, पता नहीं कौन सी शक्ति मुझे मेरे साथ उसमें थी या कौन सी शक्ति अंदर प्रवेश कर गई, और मैंने वहां अनाउंस किया कि मैं ये जर्नल निकालूंगा। जब वापस हिंदुस्तान में आया तो आरएनआई के टाइटल के रजिस्ट्रेशन की सारी मैंने कार्रवाई की, जेब में उस समय कोई ऐसा पैसा भी मेरे पास नहीं था। पता नहीं वो एक यज्ञ मैंने शुरू किया, न जाने कितने मित्रों ने उसमें आहुति दी, और आज उस जगह 24 साल हो गए। अगले साल मेरा, अगले साल क्या मतलब, ये वर्ष जो है मेरा 21, उसका अरे आपकी देखनी है शुरुआत से आज तक। ये मुझे लगता है कि 2 मेजर ब्रेक थ्रू मेरे करियर में रहे, पहली किताब जर्नलिज्म में और ये मेरा जर्नल, जिसने मुझे राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर स्थापित करने में एक बहुत बड़ी भूमिका निभाई। सर आप स्टूडेंट्स के प्रति जो आपके भी जब कह रहे थे देश विदेश में मेरे सारे स्टूडेंट्स आज भी है, तो ये तो हम जानते हैं कि आप सिर्फ अपने स्टूडेंट्स नहीं, जो आप कहीं पे भी किसी सम्मेलन में गए हैं, कहीं पे आप लेक्चर्स देने गए हैं यूनिवर्सिटीज में या यूजीसी के उसमें कहीं भी गए हैं आप किसी जगह भी, तो जहां पे भी आप किसी से मिले आई एम श्योर कि आपने सब जगह बहुत गहरी छाप छोड़ी है। तो लेकिन ये जो आपका स्टूडेंट्स के प्रति आत्मीयता और जो ये प्रेम रहा है, उसका कोई विशेष कारण या कोई विशेष सोच रही है, या आपकी स्टूडेंट लाइफ में कोई ऐसा टीचर रहा है, मेंटर रहा है कि जिनको आपको लगता है कि यू नो ही इज योर आइडियल, समथिंग लाइक दैट यू नो, क्योंकि ये बहुत रेयरली देखने को मिलता है, बहुत रेयरली। मुझे लगता है ये शायद मेरा स्कूल जो है उसके संस्कार है। पहला तो मुझे ये कहने में कोई हिचक नहीं है कि मेरे जो माता पिता हैं, शायद वो सबसे बड़े कारण है कि दोनों ही अध्यापन में रहे। मेरी माताजी तो खैर जब मैं बीए में आ गया था उसके बाद प्रिंसिपल बनी कॉलेज की, लेकिन मेरे फादर तो मेरे जन्म के समय ही, मैं 58 में मेरा जन्म हुआ था और 58 में ही उन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर एज लेक्चरर ज्वाइन किया था। तो शायद वो जो संस्कार हैं, क्योंकि मैंने भी मेरे फादर को देखा अपने रिसर्च स्कॉलर को सहयोग करते हुए और किस तरह से उन्होंने पूरी यात्रा की, वो सारी चीज़ें मैंने देखी हैं। तो अप्रत्यक्ष, लेकिन जो मुख्य प्रभाव है वो मेरे स्कूल का है। मैं आदर्श विद्या मंदिर का विद्यार्थी रहा हूँ, जहाँ शिक्षकों के साथ विद्यार्थियों का, हम उनका सर नहीं बोलते, हमने गुरु जी बोलते थे, है ना। और आप कल्पना कीजिए क्या कभी ऐसा दौर हो सकता है जब शिक्षक विद्यार्थियों के घर आते हों, उनको उठाने के लिए सवेरे और फिर उनको फिजिकल एक्सरसाइज के लिए प्रेरित करते हों। तो उस तरह का जो एक संबंध है, डॉक्टर राम कुमार सिंह कश्मीर, बहुत सारे टीचर्स हैं, कश्मीरी सिंह जी हैं, हमारे जो प्रिंसिपल थे खेमचंद्र जी उस समय आचार्य हमारे वो थे, स्वामी साथ जी कपूर। मुझे लगता है कि गुरु शिष्य के बीच में, अभी मैंने मेरे ऊपर एक फिल्म बनी थी, जब मैं उस स्कूल में गया उस कमरे में जाकर के बैठा कुछ बोलने के लिए, तो मेरा गला भर गया, मैं नहीं बोल पाया। तो मुझे लगा दीवारों से भी प्यार हो जाता है क्या व्यक्तियों को, कोई नहीं था, दीवारें थी और कैमरा मैन सामने था, लेकिन मेरा गला भर गया। ये प्रभाव मुझे लगता है उस स्कूल का है, जिसकी रग मतलब जो वहाँ के संस्कार थे वो शायद हमारे मन में समा गए। वो जो उस परंपरा को मैंने अप्रत्यक्ष रूप से मेरे रग रग में या संस्कारों में देखा, शायद जब मैं टीचिंग में आया, मुझे लगता है कोई विद्यार्थी परेशान है, आप 5 मिनट उसके साथ प्यार से बोल लीजिए, उसकी समस्या के सहभागी बन जाइए, जो कुछ आपकी क्षमता है सलाह दे दीजिए, जो सहयोग आप कर सकते हैं वो कर दीजिए, उसको किस चीज की आवश्यकता है, थोड़ा सा समय चाहता है, गाइडेंस चाहता है। शायद मैं इसमें कभी पीछे नहीं हटा, यथासंभव उनको करियर में एस्टेब्लिश करने के लिए, उनकी अकादमिक और एक सीमा तक कभी कभी जब नौबत आई पारिवारिक, उन सारी दुविधाओं से निकालने के लिए अपनी क्षमता योग्यता और जो कुछ हम उसे काउंसलिंग कर सकते हैं, सहायता कर सकते हैं, मैंने सदैव कोशिश की, चाहे वो मेरे जर्नल में आलेख छापने की बात हो। मुझे लगता है आप बहुत प्यार से बोलिए, सम्मान से बोलिए, मुझे नहीं लगता कि कहीं को दिक्कत आएगी, शायद वही उसके कारण रहे होंगे। अगर हमारे समाज में सारे शिक्षक आपके जैसे हो जाएं, तो दुनिया ही बदल जाए सर। और आप सच में एक मिसाल हैं, और आई एम श्योर कोई भी एक भी आपका कोई भी स्टूडेंट ऐसा नहीं होगा कि जो आपकी तारीफ ना करे। वी आर ब्लेस्ड कि आप, और फ्रेंड्स हमारे तो जो सर बोल रहे हैं, यस हमारे डिपार्टमेंट में तो सिर्फ एक सब्जेक्ट लेने आते थे पार्ट टाइम हमारा वाला एक, बाकी सर अपने तो, लेकिन उसके बाद भी कई बार ऐसा होता था कि सर सिर्फ सर ही हमारे सहयोग के लिए, हमारे सपोर्ट के लिए खड़े हैं और बाकी सारे हमारे अगेंस्ट है, बट वी स्टूडेंट्स वर नहीं नहीं नहीं, ये चीज तो होनी चाहिए। तो ही ऑलवेज सपोर्टेड अस, हमें कभी ऐसा फील नहीं हुआ कि हम लोग इनसे सिर्फ हमारे विभाग में नहीं है और ये सिर्फ एक ही लेक्चर लेने आते हैं।
और इट्स नॉट ओनली मी, अगर आज मैं इनको 10 अननोन लोगों से जोड़ती हूँ, नए आजकल के स्टूडेंट्स के साथ जोड़ती हूँ, तो ये उनकी भी हेल्प करने को तैयार रहते हैं. ही इज ऑलवेज रेडी टू. तो अगर ऐसे शिक्षक हमारे समाज में आज के युग में मिल हो जाएं, तो गॉड इट्स अ ड्रीम कम ट्रू सर. लेकिन राजेश्वरी, जैसा तुमने ये कहा कि तुम्हारे इस विभाग के साथ, होम साइंस डिपार्टमेंट के साथ, मैं वैसे करीब 19 साल तक मेरा जुड़ाव रहा है. 2 दशक तक मैंने वहां पढ़ाया और 4 स्टूडेंट्स ने मेरे अंडर में पीएचडी भी की. और तुम्हारा तो चूंकि वो पहला बैच था, और पहले बैच के तो मेरे ख्याल ऑलमोस्ट सभी, चाहे वो गुंजन है चाहे शैलजा है ना, अब तो उन्होंने पीएचडी भी कर ली है. 4 बच्चों ने मेरे साथ पीएचडी भी की है और अपने फील्ड में उन्होंने अच्छी पहचान बनाई है. कुछ बच्चे विदेश में चले गए, वो भी वहां से कई बार व्हाट्सएप कॉल करते हैं या बातचीत करते रहते हैं. लेकिन तुमने जब इतनी मेरे बारे में बात की है, तो मैं चाहूंगा कि जो हमारे व्यूअर्स हैं, इस कार्यक्रम को देख रहे हैं फेसबुक पर और यूट्यूब के माध्यम से, वो ये भी तो जाने कि संजीव भानावत की शिष्या जो बात कर रही है, वो इन दिनों क्या कर रही है. मतलब बाकी सब बातें तो हो गई हैं, लेकिन ये वो भी तो जाने कि जो उनसे पढ़ी है और इतनी बड़ी बातें कर रही है उनके सम्मान में, उनके उनके परिचय में, और जिस तरह से उसने अपना स्नेह प्रकट किया है, तो मुझे लगता है हमारे व्यूअर्स ये जाने कि भानावत जी की ये स्टूडेंट आजकल किस क्षेत्र में काम कर रही है. क्योंकि मुझे मालूम है तुम्हारा भी जो करियर की शुरुआत है वो टीचिंग में हुई थी, और मैं चंडीगढ़ आया था और अनायास मेरे आने से पहले तुम्हारा ट्रांसफर हो गया था, और तुमने अपने पेरेंट्स को कहा था कि सर आए हुए उनको घर लेकर के आना, और मैं तुम्हारे घर पर उस समय ब्रेकफास्ट के लिए आया था कॉन्फ्रेंस छोड़ करके. तो जब इतनी बड़ी परंपरा है, तो मैं चाहता हूँ कि थोड़े से अपने अनुभव भी. Actually, yes, sir, मैं first I think आवाज सही आ रही है, आई होप सबको. तो आई रिमेम्बर वो फर्स्ट बैच में ही मैं बाई चांस मेरा यूजीसी नेट पहली बार में, मेरा कोई उद्देश्य नहीं था मैं लेक्चरर बनूंगी, बट वो सारे दे रहे थे. परंपरा होती है कि हाँ पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हो क्या करोगे, नेट देना ही देना है. तो मैंने भी दे दिया, बाई चांस मेरा उसमें सिलेक्शन हो गया एंड मैं अध्यापन लाइन में घुस गई, लेक्चरर बन गई. एंड या आई एंजॉयड अ लॉट यंगस्टर्स के बीच में रह के, बट मेरा जो पैशन था दैट वॉज इन वेलफेयर. तो मेरे को लग रहा था कि समथिंग आई हैव टू डू, इसीलिए मैंने एक्सटेंशन एजुकेशन में करी थी क्योंकि मुझे वेलफेयर उसी में जाना था. एनीवेज जिंदगी में और मोड़ आए, बिजनेस किया, जॉब छोड़ी, सब करा एंड स्पिरिचुअलिटी में घुस गई, एस्ट्रोलॉजी करी, और अब मैं आई एम अ एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशनल कोच. वैसे मैं आपके आने से पहले थोड़ा सा इंट्रो दे चुकी हूँ अपने बारे में, लेकिन स्टिल आप कह रहे हैं तो एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशनल कोच हूँ, ब्रेकअप सर्जन हूँ, मनी एंड अबंडेंस कोच हूँ, और इंटरनेशनल एक्सेस कॉन्शियसनेस फैसिलिटेटर हूँ. तो बेसिकली मेरे में ना एवरीथिंग इज एनर्जी. अगर हम साइंस में जाएं, ऊर्जा है सब कुछ, और हम लोग फील भी करते हैं. अभी आप लोग को जो हम लोग बातचीत कर रहे हैं उसमें भी सबकी, सब लोग ऊर्जा से ही वो फीलिंग आती है, राइट? तो मेरे में वो एनर्जी से प्ले करने की एक विशेष क्षमता है. तो मेरा काम मकसद क्या है, तो मेरे को ये बहुत अच्छा लगा क्योंकि मुझे लगता है कि आज मैं सोचती हूँ अगर ये चीजें हमको हमारे टाइम में पता होती तो आज पता नहीं हम लोग कहाँ पे होते. जो रस्ते हैं, जो सफर है, अगर आपको उसको सही टाइम पे सब कुछ मिल जाए तो इमीडिएटली जो आप अपने सपनों को जल्दी पूरा कर सकते हो. तो मुझे लगा लेट मी गेट इनटू दिस. तो अब मैं क्या करती हूँ, मेरा मकसद ये है कि मैं यंगस्टर्स या जो भी लोग हैं जहां भी अपनी लाइफ में स्टक हैं, तो बेसिकली हमारी लाइफ में हम लोग कुछ भी सबकॉन्शियस माइंड में एनर्जी क्रिएट कर लेते हैं जिसके कारण की हमारा वो चीज ब्लॉकेजेस हो जाती है, हम चाके भी उनको बदल नहीं पाते. तो व्हाट आई डू, मैं सिर्फ उनकी वो एनर्जीज क्लियर करती हूँ, उनको 1-to-1 सेशंस देती हूँ, कोचिंग्स देती हूँ, क्लासेस लेती हूँ कि कैसे वो खुद कर सकते हैं. तो बाय गॉड्स ग्रेस, टचवुड, जो भी आता है, दे आर सो हैप्पी कि यस मैम हमारी लाइफ बदल गई. एंड दिस इज व्हाट द मोमेंट आपको लगता है, मुझे लगता है यस इट इज समथिंग, आई मीन समथिंग ग्रेट, आई लव टू डू एंड इट्स फन फॉर मी. क्योंकि जैसे कोई डिप्रेशन में है, यंगस्टर्स तो बहुत डिप्रेशन में रहते हैं, कॉल आता है मैम डिप्रेशन में, उनको टेलीफोन पे डू सम क्लियरिंग्स इमीडिएटली एंड दे सेड मैम, वो जो क्षण होता है ना वो ऐसा होता है कि जैसे सब कुछ मिल गया हो. तो बिकॉज ऑफ दैट आई एम इनटू दैट. तो वो टीचिंग वीचिंग वाली लाइन से मैं बिल्कुल इसमें आ गई हूँ, बट हाँ टीचिंग और तरीके से शुरू हो गई है. अब क्लासेस में जैसे मनी ब्लॉकेजेस हैं या एक्सेस बार्स इज अमेजिंग मोडालिटी, आपने भी सेशन लिया था जब जयपुर आई थी, तो आपने भी अनुभव किया, तो अब आपका क्या अनुभव रहा मेरी मैं वही कहना चाहता था. देखिए ये दुनिया बड़े
विविध और अलग अलग क्षमताओं से भरी पड़ी है, जहां हजारों लाखों करोड़ों लोग हैं। हर एक की अपनी अपनी क्षमताएं हैं, कोई किसी क्षेत्र में काम कर रहा है, कोई किसी क्षेत्र में काम कर रहा है। और वो जैसा अभी अपनी बात हो रही थी कम्युनिकेशन, अपन कम्युनिकेट करते हैं, कोई फिजिकल एजुकेशन का टीचर है, कोई किसी क्षेत्र में काम कर रहा है। तो तुमने एक अपना एक नया एरिया जिस तरह से बात कर रहे हो, मुझे लगता है कि एक चुना है और उसमें अपनी मेहनत कर रहे हो। ये बात सही है कि एक बहुत अरसे बाद जब जयपुर आना हुआ था तो कुछ समय के लिए ये जो एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन की जो प्रक्रिया, इसकी अनुभूति मैंने भी की थी। इसमें कोई दो राय नहीं, एक नया प्रयोग है, ये एक सतत उसके साथ जुड़ाव की अपेक्षा करता है। और किस तरह से हम व्यक्ति के अंदर की ऊर्जा को बाहर निकाल सकते हैं, इसके भी तरीके अलग अलग है। हम अपने ढंग से काम कर रहे हैं, तुमने एक नई तकनीक को ईजाद किया, जिस तरह से किसी ने ध्यान के क्षेत्र में काम किया, किसी ने जिसको अपन मेडिटेशन कहते हैं, हर संप्रदाय के अलग अलग हुए। तो ये तुमने अपनी एक इमेजिनेशन, अपनी कल्पना से जो प्रयोग किया है, और जिस तरह से तुमने मुझे बहुत उदाहरण भी बताए, तो मुझे लगता है कि ये जो प्रयोग है, ये हमारी नई पीढ़ी को, और कम से कम जिन व्यक्तियों के मन में कहीं अवसाद या निराशा है, उससे उबारने का एक प्रभावशाली तरीका हो सकता है, बशर्ते वो उतने ही मनोयोग के साथ और कमिटमेंट के साथ करके अपने जीवन को बदलने का एक संकल्प लेकर के आगे बढ़े। तो मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। ये जो मिशन है, इसमें इसी तरह से आगे बढ़ते रहिए और अपने ही जैसे युवाओं को आगे प्रेरित करते रहिए। थैंक यू फॉर सेइंग मी युवा, थैंक यू। देखिए, युवा उम्र से नहीं होता है। नहीं नहीं सर, मैं तो खुद इसी में बिलीव करती हूँ। वो भी कहीं ना कहीं ढीला ढाला, और ऐसा लगेगा कि जैसे जीवन के प्रति निराशा है, कुछ नहीं कर पा रहा है। मैं तो अपने आप को भी वही मानता हूँ कि 16 वर्ष के बोलते हैं फ्रेंड्स, हम लोग सर को बोलते हैं कि ही इज अ मैन हु नेवर रिटायर्स। रिटायरमेंट के बाद भी हम लोग को लगता है कि ये आज उससे ज्यादा एक्टिव हो गए हैं। जब भी पता चलता है, सर के फेसबुक पे देखिएगा तो आज यहाँ पे इस यूनिवर्सिटी में लेक्चर देने जा रहे हैं, आज उस यूनिवर्सिटी में जा रहे हैं, आज ये कॉन्फ्रेंस हो रही है, और अभी भी इनके ऑनलाइन रेगुलर रोज के रोज कुछ ना कुछ सेमिनार्स चल रहे हैं, नेशनल एंड इंटरनेशनल। सो ऊर्जा का ही ये खेल है। और जो यंग है, तो मुझे नहीं पता कि आपका जरा सा ये शेयर करेंगे कि आपने ये जितनी इतनी ऊर्जा और ये जो सक्रियता है, इसका क्या राज है? मुझे लगता है ये मन का जुनून है, जुनून है। कुछ करते रहने का जो भाव है, वही आप में ऊर्जा का संचार करेगा। ये चाहने नहीं चाहने से नहीं होता है। जब आप इतनी बात की, तो एक सपने, आप सपने के शुरू में बात कर रहे थे, जब राजस्थान विश्वविद्यालय में जर्नलिज्म का रेगुलर कोर्स शुरू करना था, वो भी बड़ा रोमांचक क्षण है। वैसे पूरी कहानी में नहीं जाऊंगा कि कैसे हमारे यहाँ डिस्टेंट मोड से कोर्स था पहले, कैसे कोटा में मर्ज कर दिया गया, कोटा अपन यूनिवर्सिटी में, और हम थोड़े से उस समय एक तनाव में थे, वो 2-3 साल का जो समय था। तब मैं तत्कालीन कुलपति से कहा कि साहब, एक रेगुलर कोर्स, एस एन सिन्हा साहब थे वीसी, एक कोर्स शुरू किया जाए। उन्होंने मेरे प्रस्ताव को माना और एक खाली कमरा मुझे दे दिया। उस कमरे में फर्नीचर भी नहीं है कि यहां से आप एक डिप्लोमा कोर्स शुरू कीजिए, और वो 91 की बात है। तो तुम तो मेरी इस पूरी एक तरह से अकादमिक यात्रा के साक्षी हो। अब 91 में मैं उस कमरे में पहुंच के देखता हूं कि मैं यहाँ कहाँ तो बैठूं। मेरे पास ना टेबल है, ना मेरे पास चेयर है। हमारे पास में एक डिपार्टमेंट था एडल्ट एजुकेशन का, वहां से टेबल चेयर ली और मैंने यात्रा शुरू की। और जब मैं सेवानिवृत्त हुआ, तो मेरे पास फुल फ्लैश डिपार्टमेंट, सिंगल मैन था, अकेला व्यक्ति था मैं। करीब 7,500 किताबें मेरी लाइब्रेरी में, टीवी स्टूडियो और मिनिमम इक्विपमेंट्स जो हैं वो मेरे पास थे, और लगभग 22-23 लाख रुपए की FDR। और जितने सेमिनार्स मैंने इस 25 साल के अवधि में की, मेरे ख्याल बहुत कम डिफरेंस होंगे, कितनी अंतरराष्ट्रीय एजेंसी, यूनिसेफ के साथ काम किया, UNFPA के साथ काम किया, IIMC के साथ हमने कोलैबोरेशन किया, वो जो सिंगापुर का है एशियन मीडिया कम्युनिकेशन सेंटर, उनके साथ हमने सेमिनार्स की। तो कितना, कहने का मतलब यह है, ये तभी हो पाया जब मन में एक संकल्प था और किसी, बहुत सारी बाधाएं आई। ऐसा नहीं है कि ये यात्रा कोई बहुत सेफ थी। सरकारी सिस्टम में रहते हुए, जहां एक एक पैसे के लिए आप लाइबिलिटी आपके ऊपर फिक्स की जाती है, तो उस सारे दौर में उन सारे नियमों का, दिशा निर्देशों का पालते हुए, मुझे लगता है एक बहुत बड़ी चुनौती थी, जिसका मैं अपने अनुसार सफलतापूर्वक निर्वाह कर पाया। और उस डिपार्टमेंट को, जिस समय टेक्स्ट बुक्स नहीं थी जर्नलिज्म के स्टूडेंट्स को पढ़ने के लिए, सन 2000 में, तब फिर एक सपना देखा कि टेक्स्ट बुक्स तैयार करता हूँ। राजेश्वरी 250 लोगों की टीम मेरे साथ जुड़ती है
और 10 टेक्स्ट बुक्स मैंने तैयार की उस समय, और बाद में वो किताबें राजस्थान हिंदी अकादमी में प्रकाशित की। तो ये देखिए, ये जो यात्रा है ये कोई आसान नहीं है, कहना बहुत आसान है, लेकिन उसके लिए मुझे कितने घंटे, उधर परिवार की जिम्मेदारियां, पेरेंट्स तो बहुत जल्दी उनका निधन हो गया था, बच्चे बहुत छोटे थे, 96 में तो मेरी बेटी का जन्म हुआ था, जिस समय मैं गोद में लेकर, तुम लोग घर आते थे, गोद में लेकर के उसको मैं रखता था और बच्चों को पढ़ाता था उस समय। आज वही बेटी IIM में उसका एडमिशन हो गया है वहां पे। तो ये सारी चीजें हैं, तो आप बिना थके, बिना घबराए, बिना ये अपेक्षा की हुई कि इसका क्या परिणाम होगा, काम करते रहिए। मेरा तो एक ही मानना है, यदि आपने शुभ संकल्प से काम शुरू किया है तो कोई ताकत ऐसी नहीं है जो आपके काम में अवरोध बनकर के खड़ी हो सके, सारे अवरोध खत्म हो जाएंगे और सफलता आपको मिलेगी ही। ये जो भी दर्शक देख रहे हैं, कृपया इन छोटी छोटी जो ये टिप्स दे रहे हैं तो कृपया करके उनको लिखते जाइए या याद रखिए, क्योंकि इनमें से कोई भी एक आधा टिप भी अगर हमने अपनी जिंदगी में अमल कर लिया तो जिंदगी बदल जाएगी, खूबसूरत हो जाएगी। सिर्फ एक बार कोई भी एक चीज फॉलो करनी, शुरू करनी जरूरी होती है। थैंक यू सो मच सर इन चीजों के लिए, छोटी छोटी चीजों के लिए। और अच्छा, मैं आपसे क्विक क्वेश्चन पूछूंगी थोड़े थोड़े, ठीक है, और आपको उनके सिर्फ वन लाइन में जवाब देने हैं। ऐसा कुछ और जो आपको बहुत पसंद था करना जिंदगी में, लेकिन कोई भी ऐसी चीज, ऐसी कोई आपका ऐसा सपना या कोई ऐसी चीज जो आप जिंदगी में करना चाहते थे बट समय की कमी के कारण आप उस चीज को नहीं कर पाए? मुझे लगता है कि संगीत में मैं वो रुचि विकसित नहीं कर पाया कि कहीं सोसाइटी में बैठे हैं, फंक्शंस में लोग इतना मुझे कहते हैं कि गाना गाइए, नहीं गा पाता हूँ, डांस नहीं कर पाता हूँ, ऐसे ऐसे झूम लेते हैं तो। और थिएटर में मुझे बहुत दिक्कत आती थी, म्यूजिक के साथ मेरा वो बैठता नहीं था, तो ये नृत्य और संगीत में मैं कुछ नहीं कर पाया, ये शायद मुझे एक गम रहेगा। अगर आपके पास समय और होता, अभी भी है सर, इसमें क्या है, अभी कर सकते हैं, लेकिन वो अभी तक आप नहीं कर पाए, बस उसका आपको है। कोई इंस्ट्रूमेंट बजाना आ जाता तो ये दो तीन चीजें मिस करता हूँ अपने करियर में। ओके, 6 साल के संजीव और 60 साल के संजीव में क्या मेजर डिफरेंस आज आपको लगता है? वो मैंने शुरू में ही कहा था कि जब मैं 5-6 साल का था तो एक शर्मीला, डरा हुआ, उस तरह का एक बच्चा था, शिशु था, कुछ भी कह लीजिए, और आज जो एक कॉन्फिडेंस मेरे मन में आ गया है, चाहे किसी भी बड़ी से बड़ी शख्सियत से, बहुत लोगों से संवाद किया, उनके साथ पर बैठ करके, चीन गया, अमेरिका गया, श्रीलंका गया, वहाँ एक मतलब वो भी एक भय था, लेकिन मैंने उन सारी चीज़ों को पूरा किया और खूब भ्रमण किया, तो ये फर्क है, मतलब बिल्कुल एक शर्मीले बच्चे से लेकर के एक आत्मविश्वासी और महत्वाकांक्षी युवा के रूप में आप देख सकते हैं 60 के बाद भी। ओके, अभी तक जितने भी आपके 40 इयर्स अराउंड के करियर में जितने भी स्टूडेंट्स आपसे मिले करे हैं, अप्रॉक्स नंबर कितने स्टूडेंट्स के साथ आप आज भी टच में होंगे? जस्ट वन नंबर गेस। मेरे ख्याल कम से कम 250 तो होने ही चाहिए, चाहे थ्रू फेसबुक, व्हाट्सएप या इस तरह से जो कनेक्टेड है। ये तो बर्थडे पे और ये जो आते हैं ना मैसेजेस, मेरे ख्याल मुझे सुबह से शाम तक टाइम नहीं मिलता है, नहा तक नहीं पाता हूँ बर्थडे वाले दिन, तो ये वही ताकत है, मेरे ख्याल 250-300 लोग तो होने ही चाहिए। आपके कोई 5 जो अभी सीधा आपके माइंड में आ रहे हैं क्लोजेस्ट स्टूडेंट्स, अब आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा, वो बुरा ना मान जाए। नाम तो बताना बड़ा मुश्किल है क्योंकि फिर भी जो अभी रैंडमली आपके दिमाग में सबसे पहले 5 जो आ रहे हैं उसी से पता चल जाता है कि कितने दिमाग में। निर्भर करता है परिस्थिति के ऊपर, जब मैं जनरेशन की बात करूंगा तो 5 दूसरे आएंगे, जब तुम्हारे साथ बात करूंगा तो होम साइंस के स्टूडेंट्स ध्यान में आएंगे, है ना, जब किसी सेमिनार या एंकरिंग की बात करूंगा तो बात को वो कर दिया। वो मेरे ख्याल बहुत मुश्किल है कि मैं कोई 5 स्टूडेंट्स का नाम ले पाऊं, क्योंकि जिस तरह का मेरा एक करियर का ग्राफ रहा है उसमें देखिए कई तरह के अनुभव है मेरे पास। ऐसे बच्चे भी हैं जो बिल्कुल एक सामान्य से भी मैं कहता हूँ आर्थिक दृष्टि से पिछड़े परिवारों के हैं, और आज वो बच्चे किस जगह पहुंच गए हैं और आज मेरे एक टेलीफोन पर वो मेरे साथ खड़े हुए हैं। तो मुझे लगता है कि उन 5 लोगों का नाम लेकर के मैं शायद 50 के साथ अन्याय करूंगा, वो सारे पता था, इसीलिए तो आप जवाब नहीं दे रहे हैं। बहुत मुश्किल है, सॉरी, यस सर, बोलिए।
के सार्वजनिक मंच पर मैं वो पांच नाम लेकर के मेरे इतने सारे जो स्टूडेंट एनीवेज आई न्यू दैट बट फॉर फन मैंने आपसे जान के पूछा. तो अच्छा एक चीज और, आपने इतने साल अपना जो मास कम्युनिकेशन के हेड के रूप में वहां पे समय बिताया, तो क्या कभी आज जब आप अकेले में बैठे होते हैं तो आपके मन में किसी क्षण यह आता है कि मैं फिर से वो जिंदगी जीने का मन करता है? ये सब तो मैं कई बार सोचता हूँ कि काश भगवान टाइमलाइन को उल्टा कर देते. कभी कोई ऐसी ताकत हो जो 50 या 55 के बाद उल्टा कर दे, वापस हम बड़े आगे जीवन जितना देना है भगवान दे, लेकिन उसको रिवर्स कर दे वापस, तो शायद हम जीवन का असली आनंद जो है वो ले पाए. कई बार लगता है 20 साल बाद में दुनिया में आना चाहिए था, 3G, 4G, 5G, 6G, 7G में क्या होगा देख नहीं पाएंगे. फिर लगता है नहीं, जो हमने देखा है वो आप लोगों ने नहीं देखा. yes. जब एक रेल टिकट के लिए 2 घंटे लाइन में खड़े रहते थे, है ना, टेलीफोन 20-20 साल तक नहीं आता था, स्कूटर 10-10 साल तक नहीं मिलता था. हम वो दौर देखा, हमने हर दौर की वो दौर देखा है. हम लोग ने वो दौर नहीं देखा माना, जो फैसिलिटीज आप लोग को नहीं मिली वो हम लोग को मिली. लेकिन उसके साथ एक चीज जो हम लोग आज के टाइम में मिस करते हैं, जो रिलेशनशिप बॉन्डिंग और जो वी फीलिंग आप लोग के दौर में थी वो आज के दौर में नहीं है. मेरे ख्याल ऐसा नहीं है, हर दौर की अपनी चुनौतियां हैं. हाँ वो ठीक है, समय के साथ जो चेंज है. हाँ देखिए कुछ तो चेंज होगा ही होगा. yes. लेकिन वो मैं कई बार मेरी डिबेट्स देखता हूँ पुराने, मुझे लगता है वो की वो परिस्थितियां, हर पीढ़ी अपनी पुरानी पीढ़ी को अच्छा वो कहेगी, है ना. हम भी यही कहते थे विश्वविद्यालय प्रशासन की ईंट से ईंट बजा देंगे, आज भी बच्चा यही कहता है कि ईंट से ईंट बजा देंगे कि हमारी मांगे नहीं मानी. वो टकराहट, वो संघर्ष, वो कॉन्फ्लिक्ट हमेशा रहेगा, रूप बदल जाएगा उसका, परिस्थितियां वही हैं. वही रिश्तों में पहले भी बिखराव आता था, रिश्तों में वहां पहले भी वही स्नेह भाव था, आज भी आपको मिलेगा. जिस तरह से ये तकनीक ने आपको जोड़ दिया है, पॉजिटिव देखता हूँ मैं तो, आप कल्पना कर सकते हैं कि अपन आप कहां दिल्ली में, मैं कहां जयपुर में, और कहां हमारे विद्यार्थी है जो उसमें इस पे जुड़े हुए, वो मैं चैट पढ़ नहीं पा रहा हूं, लेकिन जो भी लिख रहे हैं उससे लग रहा है ना कि कौन अपने अपने घरों में बैठकर संवाद हो रहा है. ये कितनी बड़ी बॉन्डिंग है. वेबिनार जिसका आपने जिक्र किया, हम कर रहे हैं, देश भर के लोगों को जुड़ा है, 250 लोग जुड़ जाते हैं हमारे साथ, ये इस तकनीक की ताकत है. तो मैं ये नहीं कहूंगा कि पुराना समय बहुत अच्छा था, आज का बहुत खराब है, या आज का बहुत अच्छा है, पुराना खराब है. हर दौर की अपनी विशेषताएं हैं, उनको जीने का, उन एहसास को महसूस करने का मादा चाहिए. जो कुछ हमारे पास है उसको एंजॉय कीजिए, और जितना हम ले सकने की क्षमता विकसित कर सकते हैं वो करें अपन. इसलिए मैं बहुत पूरी तरह सहमत हूँ आपसे. अच्छा ये बताइए, आपने कभी सोचा था इतनी रेनाउंड पर्सनालिटी होने के बाद मैं कभी डेयर टू ड्रीम शो में जाऊंगा और राजेश्वरी की ओपनिंग गेस्ट बनूंगा? ये तो बिल्कुल भी कल्पना नहीं थी मुझे कि कभी कोई, हालांकि देखिए मेरे एक मित्र हैं सुरेश गौर जी, उन्होंने टीचर्स डे के दिन मुझे बुलाया था, और मैंने उनके भी इसी फेसबुक प्लेटफॉर्म पे, वो थोड़ा डिफरेंट तरीके का था, मैंने अपनी पूरी जर्नी है उसके बारे में कहा था. रिटायरमेंट पर एक पुस्तक मेरे पे प्रकाशित हुई संजीव समय नाम से, मेरे मित्रों ने वो सारा किया ये सारी. लेकिन ये सही है कि मैंने कभी ये नहीं सोचा था कि जीवन में इतना स्नेह संसार मित्रों का मुझे मिलेगा, कभी नहीं सोचा. ठीक है अपनी नौकरी कर रहे हैं, तो ये मेरे ख्याल 90s के बाद जो मेरे जीवन में परिवर्तन आया, जब मैं रेगुलर कोर्स शुरू किया, उसमें तो न जाने कितने उदाहरण मेरे पास हैं, मैं शायद याद करूं तो कई बार गला भर जाता है, आंखें नम हो जाती हैं. कितनी तरह के विद्यार्थी मिले, कितनी परेशानियों को लेकर के मेरे साथ आए, और कहीं मैं उनके सुख दुख का सहभागी बन सका. तो मुझे लगता है ये मेरे बहुत सारे परेशान भी है, बहुतों ने PhD की उम्मीद की थी नहीं करा पाया, अपनी क्षमताएं हैं, विश्वविद्यालय के नियम हैं, कभी देखता हूं तो मुझे पीड़ा होती है वो बच्चे किस तरह से राइज कर रहे हैं, तो लगता है काश मेरे विद्यार्थी होते तो और अच्छा लगता है. ये कमियां कई बार लगती हैं, लेकिन जितना कर पाया उसको देख करके मैं एक संतुष्टि का भाव महसूस करता हूं जीवन के इस दौर में. अब आपको मैं जो क्वेश्चंस बोलूंगी उसमें आपको सिर्फ एक आंसर चूज करना है. ओके तो सबसे पहले ये कि आपका जो आपको दोनों में महारत हासिल है, बोलने में भी और लिखने में भी, तो लेकिन आपको खुद को क्या लगता है कि आपके लेखन में या आपकी वाणी में दोनों में से कौन सी ज्यादा चीज इम्पैक्टफुल है? एक आंसर. अब तो बोलने में ज्यादा है, अभी तो आजकल लिखना कम हो गया, बोलना ज्यादा. ओके आकाशवाणी या दूरदर्शन? दूरदर्शन में ज्यादा इनिंग लंबी रही मेरी, और बहुत सारे तरह के शोज किए मैंने, कई कैपेसिटी में किए, आकाशवाणी में इतने वैविध्य अवसर नहीं मिले मुझे.
आपका फेवरेट पास टाइम क्या है? मित्रों के साथ बैठ के चाय पीना, गपशप करना, अपनी वार्तालाप करना या अपनी मनपसंद बुक पढ़ना, दोनों में से? फोन पे बात करना और गपशप करना। ओके। आपकी आपके बहुत सारे फैंस हैं, ठीक है, तो आपकी फैन फॉलोइंग में, स्टूडेंट्स फैन फॉलोइंग में मैक्सिमम मेल फैंस हैं या फीमेल फैंस हैं? मेरे ख्याल फीमेल ज्यादा होंगी, लेकिन मेल्स भी बहुत सारे हैं, ऐसा कभी मैंने नहीं सोचा, लेकिन मेरे ख्याल क्योंकि मुझे लगता है कि जो फीमेल्स हैं वो जल्दी अटैच हो जाती हैं अपनी उन समस्याओं, भावनाओं और उसको लेकर के, और जरा सा भी उनको एक स्नेह या वात्सल्य अनुभूति होती है तो शायद उनके मन में श्रद्धा भाव है ना, क्योंकि मतलब बहुत सारी बच्चियां हैं जिनके परिवारों से भी जुड़ा रहा। Yes, I always call you like a father figure. मैं घर जाता हूँ कभी किसी के, तो पेरेंट्स का भी जो मैं देखता हूँ ना, अजी साहब हमारी बेटी तो आपके बारे में ये कहती थी, मैं ये सोचता हूँ कि ऐसा क्या है मेरे मन में, मुझे सिर्फ तुम्हारे उदाहरण दे रहा हूँ, पेरेंट्स क्यों आए मिलने मेरे सुबह सुबह, वो भी कहते हैं तुम आओ जाए हम क्यों जाए तुम्हारे सर से मिलने, ये उन बच्चों का प्रेशर होगा पेरेंट्स के ऊपर, ऐसे बहुत सारे उदाहरण मेरे पास हैं कि वो जिस तरह का उनका एक स्नेह सम्मान का भाव रहा, तो मुझे लगता है कि शायद वही अनुभूति का जुड़ाव ज्यादा रहा। तो सर लास्ट क्वेश्चन, कि जो भी दर्शक हमारे देख रहे हैं उनके लिए, कि आपकी अपनी जो पूरी की पूरी अब तक की जर्नी रही है, उसमें से आप अपने एक्सपीरियंस से कौन से ऐसे 3 लाइफ टाइम टिप्स उनको देना चाहेंगे, जिससे कि आप कह सकते हैं कि अगर वो ये तीनों चीजें करते रहे तो अपने जो सपने हैं वो आराम से पूरे कर सकते हैं, कोई उनको रोक नहीं सकता उनके लक्ष्य तक पहुंचने के लिए। देखिए मेरे ख्याल तो सबसे बड़ा तो यही कि आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छी होनी चाहिए, चाहे वो लिखने में है चाहे बोलने में है, जीवन के किसी भी क्षेत्र में जाएं यदि आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स बढ़िया हैं तो सफलता की गारंटी तो नहीं है लेकिन एक बहुत बड़ा कारण वो हो सकता है। दूसरा ये है कि आप कभी हिम्मत नहीं हारे, चुनौतियां मेरे पास भी बहुत आई, कई तरह की चुनौतियां आई, अब उनका कोई समय नहीं है, नहीं तो मैं कभी मौका लगा तो उनकी चर्चा करूंगा, लेकिन उन चुनौतियों से घबराइए मत आप, और उन चुनौतियों से निपटने में कौन मित्र आपके सहयोगी हो सकते हैं, कौन आपके हितैषी हो सकते हैं, उनको पहचान बहुत आवश्यक है ताकि सही समय पर सही सहयोग आपको मिल जाए। और तीसरा सबसे बड़ा कि आप में विश्वास होना चाहिए कि मुझे ये करना ही है, और इसी विश्वास के बल पर चाहे मेरी विदेश यात्रा रही हो, क्योंकि मैं तो विश्व हिंदी माध्यम में पढ़ा हुआ हूँ लेकिन जिस तरह से मंचों पर जाकर के हिंदी भाषी क्षेत्रों में जाकर के मैंने बात की है, तो शायद अपना काम, क्योंकि मैं जब एक दौर था 11-11 अखबार रोज के पढ़ता था, तो और किताबें मेरे पास मेरी बहुत निजी लाइब्रेरी में, तुमने तो देखा ही है करीब 13,000 पुस्तकें, मीडिया पर 2,500 पुस्तकें हैं, तो पढ़ने की मुझे लगता है कि यदि आपकी अच्छी आदत होगी तो आपके थॉट्स बनेंगे, क्या बनेगी और आत्मविश्वास आएगा, तो ये 3 चीजें मुझे लगता है। आपने बोला कम्युनिकेशन स्किल्स सब में होने चाहिए, सेकंडली आपने बोला कि हिम्मत मत हारिए, और तीसरा आपने बोला जुनून, जिजी विषय नाम दे सकते हैं उसको आप, और खूब रीडिंग हैबिट्स अच्छी होनी चाहिए। ओके। तो गाइस अब मैं आज इसी उस पे आपको एक एक्साइटिंग कॉन्टेस्ट आप लोग के अनाउंस कर रही हूँ, कि जिससे कि ये भी पता चलेगा कि सच में आपने इसको कितने ध्यान से सुना है और क्या ग्रहण किया है इससे। तो इस आज के एपिसोड को जो भी व्यूअर्स पूरा देख रहे हैं, उसमें से आप इस वीडियो के नीचे फेसबुक या यूट्यूब में कहीं पे भी आज के इस सेशन से जो आपको सबसे इंटरेस्टिंग 3 द मोस्ट इंटरेस्टिंग नगेट्स ऑफ विजडम, जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीजें आपने ग्रहण की हैं, टिप्स, लाइफ टाइम टिप्स जिसे आप अपने लिए कह सकते हो, वो आप इस कमेंट सेक्शन में नीचे लिखिएगा ये लाइव होने के बाद, ताकि वहां पे वो हम आपको दिखाई दे जाए, और साथ में अपने किन्हीं 3 फ्रेंड्स को टैग करिएगा, जिससे कि आप जिनका कि आप सोचते हैं कि उनको ये सेशन एक बार जरूर देखना चाहिए, तो हम लोग उसमें से विनर सेलेक्ट करेंगे यूट्यूब और फेसबुक दोनों में से, एंड नेक्स्ट मंडे तक, नेक्स्ट सैटरडे तक ये कॉन्टेस्ट ओपन है। तो आप लोग जितने जो कोई भी देख रहा है, आज देखे, कल देखे, परसों देखे, कमिंग सैटरडे तक मॉर्निंग तक ये कॉन्टेस्ट खुला है, तो आप लोग इसमें भाग ले सकते हैं। इस एपिसोड से आप कोई भी 3 टेकअवेज, कोई भी 3 टिप जो आपको लगती हैं कि इस पूरे सेशन में आपको द बेस्ट लगी और आप इसको फॉलो करना चाहेंगे, और अपने किन्हीं 3 मित्रों को आप इस पोस्ट के नीचे टैग करिएगा जिन्हें कि आप चाहते हैं कि एक बार ये सेशन जरूर, एपिसोड जरूर सुने,
और यस, जो जो कोई भी इनमें से एक स्पेशल प्राइज सर की तरफ से भी अलग से हम देंगे, जो कोई भी आप में से जो आपने आज इस एपिसोड से सीखा है उन टेक अवेज को वीडियो बना के हमें भेजेगा तो उनको सर की तरफ से एक स्पेशल प्राइज दिया जाएगा। और ये प्राइजेस सारे नेक्स्ट एपिसोड में सैटरडे को वी विल अनाउंस ऑल द प्राइजेस। ओके, फेसबुक में आप जो लिख रहे हैं, आप यूट्यूब पे जो लिखेंगे कमेंट सेक्शन में, और अगर कोई वीडियो बना के भेज रहा है उसमें से जो सेलेक्ट करेंगे, सर सेलेक्ट करेंगे सबको, तो वी विल अनाउंस द विनर्स और प्राइजेस क्या होंगे दैट विल बी सरप्राइज। तो आप लोग अपनी पिक्चर्स क्लिक करके डालनी पड़ेंगी बाकियों के लिए बाद में, अपना प्राइजेस मिलने के बाद। तो जस्ट अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए जिनके साथ भी, और अपने और दोस्तों को भी इसमें जरूर बुलाइए, क्योंकि हम लोग हर बार हर 52 वीक्स की, पूरा 52 वीक्स का जो ये हमारी सीरीज है, इसमें हर बार हम अलग अलग फील्ड के लोगों को बुलाएंगे जिन्होंने अपने फील्ड में कुछ ना कुछ ऐसा सक्सेस स्टोरीज हैं, जिनकी इंस्पायरिंग स्टोरीज हैं। अगर जैसे आप सर के उसमें देखें तो उस जमाने से लेके आज तक जो इन्होंने किस तरह से स्ट्रगल करके अपने डिपार्टमेंट में जर्नलिज्म को किस मुकाम तक लेके गए हैं, राजस्थान में आर्किटेक्ट ऑफ मीडिया का एक जो इनका वो टैग इनको कहते हैं हम लोग मिला हुआ है, तो दैट ऑल इज ब्रिलियंट। हम लोग छोटी सी चीजों में घबरा जाते हैं कि ये चैलेंजेस आ गए हैं, तो दैट इज व्हाट, कि अगर इन लोग की जर्नी से हम इंस्पायर होते हैं, और आप लोग के साथ ऐसे और बहुत आपके दोस्त भाई बंधु हैं जिनको आपको लगता है कि ये सुनने से, ये देखने से उनको कहीं ना कहीं रास्ता मिलेगा, या फिर कोई जर्नलिज्म मास कम्युनिकेशन से रिलेटेड लोग ही हैं जो इसको सुनना चाहेंगे, तो आप उन्हें इनवाइट कर सकते हैं ताकि वो इस पेज को और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाले समय में भी उनको जो भी ये लाइव सेशन आने पर उनको दिखाई देता रहेगा। तो दैट वॉज ऑल फॉर टूडे, और थैंक यू एवरीवन, एंड थैंक यू सो मच सर फॉर बीइंग हियर, और आपने जो अपना टाइम निकाला हमारे लिए, और मेरे, मैं सच में आपकी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि ये जो मेरी जो ये नई यात्रा स्टार्ट हुई है, ये आपके साथ यहाँ पे स्टार्ट हुई है, और इसी तरह आपका आशीर्वाद सारा बना रहे, और जितने भी लोग व्यूअर्स वॉच कर रहे हैं उन सब पे की आपकी ब्लेसिंग्स रहे कि वो अपने सपनों को पूरा कर सके। एंड व्हाट एल्स टू से, आई एम रियली ग्रेटफुल सर, आई एम रियली ग्रेटफुल, बहुत बहुत शुभकामनाएं, क्योंकि ये इस तरह की जो बातचीत है ये भी मेरे लिए नया अनुभव है। वेबिनार्स के थ्रू, गूगल मीट के थ्रू, माइक्रोसॉफ्ट जूम, इन सब का अनुभव ले लिया, लेकिन ये फेसबुक के ऊपर ये इस तरह का जो संवाद है ये भी अपने आप में एक नया अनुभव है। तो देखिए, इस तकनीक ने जो एक इतनी बढ़िया सुविधा हमको दे दी है कि किस तरह से आप कहीं बैठे, लग ये रहा है कि दूरदर्शन में तो मेरी करीब करीब मेरे ख्याल 88 में पहली बार मेरी एंट्री हुई थी नेशनल प्रोग्राम्स के माध्यम से, वहाँ ऐसे बात करते थे, वो सारी चीज हम यहाँ घर बैठे उन सब चीजों को साकार कर रहे हैं। तो ये जो तुमने एक कल्पनाशील प्रयोग किया है, इसके लिए मेरी ओर से बहुत बहुत बधाई, और आने वाले समय में इसी तरह के नए नए प्रयोग करते रहिए। और ये जो मिशन है, जैसा मैंने शुरू में कहा था कि ये 52 एपिसोड्स एक साल तक इस तरह के व्यक्तित्व जिन्होंने अपने जीवन में कहीं कंट्रीब्यूट किया है उनके साथ ये संवाद कुछ लोगों को भी जीवन में रूपांतरित कर देता है, तो मुझे लगता है इस समाज के प्रबुद्ध नागरिक के रूप में ये हमारी एक बहुत बड़ी सेवा होगी। तो आपके संकल्प के लिए मेरी ओर से और हमारे सभी जो शुभेच्छु हैं, इष्ट मित्र हैं, उन सभी की ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू सो मच सर, थैंक यू फॉर बीइंग हियर, थैंक यू सर, नमस्कार। ओके, नमस्कार। सो थैंक यू फॉर बीइंग हियर फ्रेंड्स, और आप लोग से यही गुजारिश है कि इसको शेयर करते रहिए और अपने और मित्रों को आमंत्रित करते रहिए। और लेट मी ओके, साइनिंग ऑफ, माई सेल्फ राशेश्वरी हिंदुस्तानी, वॉकिंग टॉकिंग मिरेकल ऑफ पॉसिबिलिटीज, डॉटर ऑफ अ डिफेंस ऑफिसर, मैरिड टू अ सुपर केयरिंग जेंटलमैन, एंड मदर ऑफ अ डैशिंग हंक, आई वॉज अ नेट क्वालिफाइड लेक्चर एंड नाउ एन एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशनल कोच, अ ब्रेकअप सर्जन, अ बॉडी टॉक एक्सपर्ट, an access consciousness facilitator and money and abundance coach and the founder of beyond imagination club. aap mein se koi bhi kahin bhi kisi bhi tarah ki takleef mein hai aur kahin stuck hai aur apni life ko kahin badalna chahta hai aur unhe raste nahi mil rahe hain, to aap mere se ya meri team se hamare beyond imagination club page ke through madhyam se ya whatsapp ke madhyam se kabhi bhi kahin pe bhi aap humse baat kar sakte hain, aur आने वाली कक्षाओं और चीजों के लिए क्या है जानकारी ले सकते हैं, जैसा आपकी इच्छा हो। लेकिन यस, डेयर टू ड्रीम गाइस,
ऐसी कोई चीज नहीं है कि जो आप जिंदगी में नहीं कर सकते हैं. जस्ट फॉलो योर ड्रीम्स, जस्ट फॉलो योर ड्रीम्स. आप अकेले नहीं है, हम सब आपके साथ हैं. जय हिंद, नमस्कार.